सुनो तो सही, खबर तो मिली होगी ना कि दया, भलाई ये सब किसी भी रूप में, किसी भी साइज में आ सकती है। एक गिलास पानी से भी कितना बड़ा फर्क पड़ सकता है, पता है? सुनो मैं बताता हूं। एक छोटे से गांव में एक किसान था। खेती करता था, पूरी लगन से प्रकृति का पूरा ध्यान रखता था। एक दिन गर्मी बहुत थी, वो अपने खेतों में पानी दे रहा था। तभी उसने देखा कुछ चिड़ियां इधर उधर उड़ रही हैं, पानी ढूंढ रही हैं। बेचारी किसान को उन पर बहुत तरस आया। उसने एक मटके में पानी भरा और खेत के किनारे रख दिया। सारी चिड़ियां आ गईं, पानी पीने लगीं और खुश होकर गाने लगीं, मानो शुक्रिया कह रही हो। कितनी छोटी सी बात, लेकिन देखो उन छोटी छोटी चिड़ियों के लिए जिंदगी बन गई, खुशी बन